अगर आपको फोकस करना है तो पहले डी फोकस होना सीख लीजिए। एक बार मन में तय कर लीजिए कि मैं जिंदगी में कुछ करना चाहता हूं। जब तक बनना चाहता हूं आप सोचते हैं, आप अपनी स्वतंत्रता को खो देते हैं। बहुत लोगों को लगता है कि कंसंट्रेशन एक कोई स्पेशल प्रकार की विधा है। पहले तय करो कि आपके भीतर क्या चीज है। आप प्रतिस्पर्धा के चक्कर से निकल जाइए, अनुस्पर्धा करें, स्वयं से स्पर्धा करें। दुनिया में कोई बालक ऐसा पैदा नहीं होता है कि जिसके अंदर कोई न कोई भगवान ने विशेषता न दी हो। हर किसी को भगवान ने कोई न कोई परम शक्ति दी होती है। ये आत्मविश्वास कोई जड़ी बूटी नहीं है। दिमाग में से ये निकाल दीजिए कि कोई आपकी एग्जाम ले रहा है। दिमाग में ये भर दीजिए आप ही आपके एग्जाम में। टाइम का मिसमैनेजमेंट की शुरुआत आपकी प्रायोरिटी का आपका अज्ञान है। मैं उस समय उसी बॉल को खेलता हूं जो आ रहा है, बाकी सब भूल जाता हूं।